ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬਲੌਗ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨ ਛੂਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਬਠਿੰਡਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹੈ। ਆਓ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਰਲ ਕੇ ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੀਏ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਦੇ ਨੇੜਲਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਬਠਿੰਡਾ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਬਠਿੰਡਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਬਠਿੰਡਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣ ਦਾ ਕੀ ਉਪਾਅ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸਵੇਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਾਰਾ ਬੰਦ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਹੱਥ ਰਿਕਸ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਬਠਿੰਡਾ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ 'ਤੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਬੱਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਹੱਥ ਰਿਕਸ਼ੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਸਾਰਾ ਘੁਮਾਇਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਮੋੜ ਤੋਂ ਲੰਘਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕੁਝ ਕੁ ਦੇਰੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ 'ਚ ਹੋਵਾਂਗੇ। 10 ਮਿੰਟ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਅਤੇ ਲਓ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ, ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਗਾਹਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬੱਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬੱਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਏਗੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਚਰਨ ਛੋਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ, ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ। ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਦੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਬੱਸ ਸਾਨੂੰ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋ ਮੇਨ ਗੇਟ ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ। ਆ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ। ਇੱਥੋਂ ਦੀ 5 ਮਿੰਟ ਦੀ ਰਾਹ ਪੈਦਲ ਹੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਏਗਾ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਹਿਲੇ ਠਹਿਰਨੇ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ। ਲਓ ਜੀ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਅੱਪੜ ਗਏ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਨਿਵਾਸ, ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ। ਆ ਇਹਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਜ਼ਾਰਾ ਆਪ ਸਭ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਕਮਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ, ਕਮਰਾ ਨੰਬਰ 220, ਅਤੇ ਆਓ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਮਰਾ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ, ਸਾਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਂ ਸਮੇਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਕਿਸੇ ਵੀ 5 ਸਿਤਾਰਾ ਹੋਟਲ ਨੂੰ ਮਾਤ ਦਿੰਦਾ ਹੋਇਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ 2 ਡਬਲ ਬੈੱਡ ਪਲੰਗ ਵਿਛੇ ਆ, ਲਾਈਟਿੰਗ ਪ੍ਰਯਾਪਤ ਆ, AC ਲੱਗਾ ਆ। ਆਓ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਪੂਰਾ ਕਮਰਾ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਕਮਰਾ ਹੈ ਜੀ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਇਸ ਤਰਫ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਲੱਗਾ ਆ, ਇੱਧਰ ਬਾਲਕਨੀ ਨੂੰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਓ ਬਾਲਕਨੀ ਵੱਲ ਵੀ ਝਾਤ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਜੀ ਕੋਮਨ ਬਾਲਕਨੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਕ ਰਹੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਅੰਦਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਤਿਆਰ ਅਤੇ ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ।
तख्त श्री दमदमा साहिब। आ कर लो जी दर्शन तख्त श्री दमदमा साहिब। ये पवित्र स्थान तख्त खालसा पंथ का चौथा तख्त है। साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी समय दे जाबर हुक्मरानां दे खिलाफ जूझदे होए 1705 ईस्वी नूं इस धरती नूं भाग लाए। गुरदेव पिता ने जिस जगह कमर कसा खोल दम लिया वो धरती सुहाई अगमी छों प्राप्त कर गुरु काशी तख्त श्री दमदमा साहिब दे नाल विश्व प्रसिद्ध हो गई। आओ संगत जी अंदर चल के मत्था टेकिए। संगत जी तख्त साहिब जे श्री गुरु गोबिंद सिंह जी का वरदान प्राप्त शीशा मौजूद है जिस विच मर्यादा पूर्वक 3 दिन देखन नाल लकवे कारण बिगड़े मूँह सिद्धे हो जाना वर प्राप्त है। इत्थे ही तख्त श्री दमदमा साहिब तो निकलते हुक्मनामे उपर लाई जाने वाली मोहर भी मौजूद है। नाल ही गुरु गोबिंद सिंह जी की निशाने वाली बंदूक भी मौजूद है। गुरु प्यारियो इस इतिहासिक स्थान पर होर भी गुरु घर जिन्हों की इतिहासिक महत्ता है, आओ चलिए उन्होंने दर्शन करते हैं। संगत जी असी सब तो पहले हम चलते हैं गुरुद्वारा मंजी साहिब पातशाही 9वीं दे दर्शन करें। श्री गुरु नानक देव जी तो लगभग 159 साल बाद 1674 ईस्वी च श्री गुरु तेग बहादुर इस नगर च पहुँचे सन। जिस स्थान पर गुरुद्वारा मंजी साहिब पातशाही 9वीं सुशोभित है इस जगह पर श्री गुरु तेग बहादुर जी आके विराजे सन। गुरु साहिब ने दमदमा साहिब वाले टिब्बे वाल इशारा करके भविखबाणी की सी इस स्थान पर बैठन वाले तेजस्वी सतपुरख महाबली आउंगे। तख्त साहब के कंपलैक्स च 9वें गुरु तेग बहादुर जी की याद मौजूद है। गुरुसर सरोवर की नींह भी श्री गुरु तेग बहादुर जी ने अपने दुशाले नाल 5 बार गार कढ़ के रखी। आओ गुरु प्यारियो हुण उस पवित्र स्थान का दर्शन करिए जिहदी भविखबाणी गुरु तेग बहादुर जी ने की सी। गुरुद्वारा दमदमा साहिब यह वो स्थान है जिस उच्ची जगह च बैठ के गुरु गोबिंद सिंह जी ने अपना जंगी कमर कस्सा खोल के दम लिया सी। अंदर बड़ी विस्तृत और बड़ी खूबसूरत फोटोआं सारी गल नूं तुहानूं देखन नूं मिलेगी। Thank you.
ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਸਮੇਂ ਪੀਣ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਿੱਲਤ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੱਥੀ ਖੂਹ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਜੋ ਕਿ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਠੰਡਾ ਅਤੇ ਮਿੱਠਾ ਜਲ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਇਹ ਖੂਹ ਅੱਜ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਪੀਣ ਦਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਪਲਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਓ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਕਰੀਏ ਦਰਸ਼ਨ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਖੂਹ ਦਾ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਭਗਤ ਨਾਮ ਰੂਪ ਜੀ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਪੱਤਰ ਲੋਕਾਂ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੇਖਣ ਨਾਮ ਦੇਵ ਭਲ ਕੇ ਪ੍ਰਫੁੱਲ ਲੋਚਨ ਆਦ ਭਗਤ ਨਾਮ ਰੂਪ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਭੈਣ ਜੀ ਦਾ। ਇਹ ਨੀਲਾ ਬੋਰਡ ਸੰਖੇਪ ਇਤਿਹਾਸ ਤਖ਼ਤ ਸ਼੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਿਓਰਾ ਦਿੰਦਾ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਵੱਲ ਚਾਲੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਹਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਮਾਰਤ, ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਇਕੱਠੀ ਬੈਠ ਕੇ ਲੰਗਰ ਛਕ ਸਕਦੀ। ਆਓ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ ਅਤੇ ਛਕੀਏ ਲੰਗਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਲਓ ਜੀ, ਲੰਗਰ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਹੁਣ ਛਕਦੇ ਹਾਂ।
संगत जी लंगर हॉल तो बाहर आके बहुत ही प्यारी सिख्यावां नज़र आईयां तुहाडे नाल सांझी करना जरूर चाहता हूँ। आप पढ़ो नीले रंग दे बोर्ड जो साडे लई बहुत जरूरी है। लंगर तो बाद असी हुण दर्शन करन चलांगे दूजे इतिहासिक गुरुद्वारे दे वल जिहड़े तक दमदमा साहिब दे बाउंड्री दी वॉल दे नाल नाल पैदल तुर के 5 मिनट दे राह च है। गुरुद्वारा माता साहिब कौर जी इह स्थान तख्त दे पिछले पासे सुशोभित है जिथे माता साहिब कौर माता सुंदर कौर ते भाई मनी सिंह जी समेत इत्थे आ के विराजमान होए सन। माता जी वल्लों साहिबजादियां संबंधी पुछे जाण ते गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने तीरस दिंदिआं परख ते पूरियां उतरियां वफादार लाडलियां फौजां दी शहीदी बारे दस्या सी। संगत जी दर्शन करन तो बाद असी हुण चलदे हाँ भाई डल्ला सिंह जी निवास जो नाल ही कुछ कु मीटर च दूरी ते है। भाई डल्ला दे प्यार सत्कार ते सेवा तो खुश होके गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने भाई डल्ला सिंह दे परिवार नूं अथाह खुशियां बख्शियां अते अपनियां कई अमुल निशानियां दित्तियां। सदियां तो ही ये निशानियां इस परिवार पास अनंत श्रद्धा अते सत्कार नाल सुरक्षित रखिया हुई हैं। संगतां भाई डल्ला सिंह जी दे निवास च विराजमान इन्हां निशानियां दे दर्शन करके निहाल हो जांदियां हन। वड्डे खुले घर दे मुख दरवाजे तो लंघ के संगतां एक कमरे दे सामने विछियां दरियां उत्ते जा बैठदियां हन ते संगतां इकट्ठी होण ते परिवार दे किसे मैंबर वल्लों इन्हां निशानियां ते संगतां नूं दर्शन करवाए जांदे हन। इन्हां निशानियां विचों प्रमुख गुरु दसम पिता जी दी वड्डी किरपान एक छोटी किरपान सूखम रूप विच संपूर्ण गुरु ग्रंथ साहिब जी गुरु जी दा वड्डा चोला गुरु जी दी हाथ लिखत हुक्मनामा जिस ते उना दी मोहर लगी है ते एक होर छोटा चोला शामिल है। संगत जी अंदर रिकॉर्डिंग मना है इसलिए असी तुहानू इन्हां पवित्र निशानियां दी फोटो या तस्वीर नहीं दिखा सकते। संगत जी दर्शन करो गुरुद्वारा साहिब बाबा बीर सिंह जी बाबा तीर सिंह जी यह पवित्र स्थान है जिथे भाई उदय सिंह निवासी लाहौर दी बंदूक दा निशाना परखन लई गुरु साहिब ने सिंघां नूं आवाज मारी सी। दो सिंह बाबा बीर सिंह बाबा तीर सिंह निशाना बनन वास्ते आपस नाल लड़के सामने आ खलोते सन। वाहिगुरु जी बाबा तीर सिंह बाबा बीर सिंह जी दे गुरुद्वारे अमृत संचार समागम हर ऐतवार अते मस्या नूं होंदा है। संगत जी
तत श्री दमदमा साहिब के सज्जे पासे बाबा दीप सिंह जी की भोरा मौजूद है, जिस विच बाबा दीप सिंह जी सिमरन अते अभ्यास करते सन। असी उत्थे ही अंदर मौजूद हाँ, इत्थे ही श्री गुरु ग्रंथ साहिब दीआं बीड़ां अते पोथियां लिखते सन। इस भोरा साहिब विच बाबा दीप सिंह जी दे शस्त्र अते पुरातन कड़ा मौजूद है। अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग मना है ते असी तुहानू दर्शन नहीं करा सकते। संगत जी, तख्त दमदमा साहिब जाण दे रस्ते च सज्जे पासे गुरद्वारा लिखनसर साहिब है। ये पवित्र स्थान ते दसम गुरु जी ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच गुरु तेग बहादुर जी की बाणी शामिल करवाउंदिया भाई मनी सिंह जी पासो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की बीड लिखवा के संपूर्ण करवाई। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के स्वरूप की लिखाई के कारज की समाप्ति उपरंत कसिया कलमा ते बची हुई स्याही नू ते कागज नू लिखनसर साहिब विच जल प्रवाह करदिया गुरु जी ने इस स्थान नू गुरु की काशी का वरदान दिता ते फरमाया कि ए स्थान ज्ञान का महान केंद्र होवेगा, जिथे गुरमत विच प्रबुद्ध विद्वान लिखारी पैदा होंगे। इस धरती ते बख्शिश करदिया बचन कीते कि जो प्राणी श्रद्धा भावना नाल इत्थे गुरमुखी की पैंती लिखेगा उसनू उत्तम बुद्धि प्राप्त होवेगी। गुरु प्यारे, आओ असी बाहर मार्केट देखिए। आ खंडा चौंक है ते छोटा जा मार्केट है, लोकल मार्केट जिते हर लोड़वंद चीज मिल जाती है। काफी हलचल भरिया मार्केट है और यह सड़क ही बठिंडे तो सीधी आउंदी है। आओ संगत जी, रातां पै रही हैं ते आपां हुण अंदर चलते हैं। आ मेन गेट वापस निवास स्थान वल। अंदरले रस्ते च दोनों आले दुआले पासे आ दुकाना जड़ी धार्मिक चीज़ां वेच दियां कड़े कंगे इत्थे मिल जाएंगे। वाहिगुरु जी, आ देखो श्री गुरु तेग बहादुर निवास तलवंडी साबो रात का नज़ारा बा कमाल खूबसूरत। संगत जी, पिछली रात श्री गुरु तेग बहादुर निवास बहुत अच्छी तरह से बीती ते हुन आपां सवेर गुरद्वारा जंडसर दे दर्शन करन चले हैं। गुरद्वारा जंडसर गेट तो बाहर खब्बे पासे एक सड़क जांदी है
और पैदल ही दूरी चेहेगा। संगत जी, दर्शन करो गुरुद्वारा जंडसर साहिब। इस पावन स्थान ते दशमेश पिता साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने जंड नाल अपना घोड़ा बनिया अते इसी पावन स्थान ते गुप्त खजाना कढ़ के अपने सिंघां नूं तनखाहां वंडियां। इसलिए पावन सरोवर अते पावन स्थान दा नाम गुरुद्वारा जंडसर साहिब प्रसिद्ध होया। संगत जी, इत्थों दर्शन करके असी पैदल वापस परते और रस्ते च खब्बे पासे सैनू गुरुद्वारा बेर साहिब देगसर पातशाही दसवीं असी चल के अंदर इत्थे दर्शन करते हाँ। वाहिगुरु जी, असी इतिहासिक गुरुद्वारियां दा दर्शन करके वापस परते तख्त दमदमा साहिब गुरु साहिब तो आशीष ते इजाजत लैनी है। असा हुण इत्थों दी वापस चाले पाने हाँ। ते दर्शन करन पहुंचना है तख्त अकाल तख्त साहिब श्री हरिमंदर साहब अमृतसर जी। आपने डेढ़ दिन दे सफ़र दे दौरान तुहाडे नाल असी तख्त दमदमा साहिब तलवंडी साबो दे इतिहासिक गुरुद्वारियां दे दर्शन कीते ते हुण वापसी तलवंडी साबो दी बस स्टैंड तो बस करके असी हुण बठिंडा बस स्टैंड वल जा रहे। जे तुहानू सारी यह वीडियो पसंद आई होवे ते जरूर लाइक शेयर ते सबसक्राइब जरूर करना जी। लो जी संगत जी, असी आ गए बठिंडा बस स्टैंड ते हुण असी इत्थों लै लिया है हथ रिक्शा ते आपां चले हाँ रेलवे स्टेशन बठिंडा, जिथों सानू अगे अमृतसर जाण वास्ते ट्रेन मिल जाएगी। इस तों बाद असी अपना अगला ब्लॉग अमृतसर के दर्शन करते वक्त थोड़े नाल सांझी करांगे। असी गल जरूर दसना चाहवांगे कि यह सारी जानकारी ते फोटो जनतक खेतर विच उपलब्ध है, जिसनू असी लड़ीबद्ध करके थोड़े नाल सांझी कर रहे हैं। जेकर तुहानू साडी यह कोशिश चंगी लगे ते सपोर्ट शेयर ते सबसक्राइब जरूर करना चाहिए।